सो लाइट प्लेज एन इंपॉर्टेंट रोल व्हाइल क्रिएटिंग समथिंग स्पेशल, बट मेरी बैकग्राउंड लाइट तो फ्लिकर कर रही है। इसका कोई सिंपल सोल्यूशन भी नहीं है अनलेस अगर मैं इसमें एक एसएफएक्स ऐड कर दूं। ऐसे ही कभी जब आप अपने कैमरे के फुटेजेस को स्क्रॉल करके देख रहे होंगे तो आपको समझ में आता है कि भाई इसका तो इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, लेकिन एक ग्रेनी फुटेज का भी इस्तेमाल किया जा सकता है अगर आप किसी भी वीडियो के एग्जीक्यूशन को समझ पाते हो। समटाइम्स ये जरूरी नहीं है कि आपके शॉट्स बहुत ही अच्छे लगेंगे, लेकिन पोस्ट प्रोसेसिंग में शायद आप उसमें कुछ ना कुछ एडजस्टमेंट करके उसे ठीक ठाक बना लो।